मुद्दे को समझिए आप जो है ना हाँ कि सौंठ या अदरक जो दोनों ही कफ को निकलने नहीं देंगे। हाँ, ये बनने से रोकते हैं, ये बात ठीक है। अच्छा अच्छा नया नहीं बनने देगा ये ठीक है, लेकिन उसको निकलने नहीं देगा। अच्छा अच्छा हाँ, लेकिन हमें उसको निकालना जरूरी है, नहीं हाँ चाहिए हाँ बिल्कुल बिल्कुल मुश्किल पैदा करेगा आगे चल के। हाँ बिल्कुल सही है। अब क्या करने का हमको, दो चार चीजें भले ही एक बार नोट डाउन कर लेंगे तो ज्यादा ठीक रहेगा मेरे ख्याल से। हाँ हाँ वो तो नोट आप तो बोलते जाओ, नोट हो रही है इसमें। देखिए, ठंडा ठंडा अच्छा, ठंडा, मीठा, खट्टा, चिकना, चार चीजों का भी परहेज रखना है। नंबर 1, ठंडा मीठा। पानी बिल्कुल ठंडा नहीं पीना। हाँ पानी नहीं ले रहे। ना ही पीना है अभी। बिल्कुल बिल्कुल। मीठा में आप चीनी या बूरा नहीं लेंगे बिल्कुल भी, गुड़ ले सकते हैं। अच्छा अच्छा ठीक है। हाँ, गुड़ कफ निष्कासित करता है, गुड़ कफ का विरोधी है, गुड़ लिया जा सकता है। बिल्कुल आने गुड़ तो मैं ले लेता हूँ, लेकिन गुड़ भी देशी होना चाहिए भगवान, ये नहीं। कहाँ से साग नहीं और एक चीज बताता हूँ, शहद भी कफ विरोधी होता है। शहद शहद ले सकते हैं आप, शहद का सेवन कर सकते हैं। अच्छा अच्छा हाँ मीठे मीठे के अंदर, ठीक है ना। शहद को कैसे लेना है? शहद को आप गुनगुने पानी के साथ ले सकते हैं। अच्छा अच्छा अच्छा। उसमें थोड़ा नमक डाल लीजिए, नमक भी कफ का विरोधी होता है। नमक भी, नमक काला नमक काला काला ले लीजिए, सेंधा ले लीजिए। सेंधल अच्छा ठीक है। 1 कप पानी में गरम गरम, ज्यादा गरम नहीं, हाँ हाँ गुनगुना। फिर उसमें 1 चम्मच शहद डालिए और 1 चुटकी नमक। वो पी सकते हो कभी पेय के रूप में आप। अच्छा अच्छा ठीक है। ये आपको करना है। ठंडा हो गया, मीठा, मीठे का हो गया। हाँ खट्टे खट्टे के अंदर आप नींबू आंवला ले सकते हैं। हाँ ठीक है। इसके अलावा कोई खटाई और नहीं, नहीं ले रहा है ना। आंवला आप ले सकते हैं, उबाल के ले सकते हो आप आंवले का तेल। आंवला का अचार नहीं? नहीं, अचार मत लीजिए अभी, इसमें अच्छा तेल अच्छा चिकना ही है ना। चौथी चीज है चिकनी। हाँ चिकनी है सही है। चिकना भी नहीं लेना है अभी आपको। तो आंवला सारा है, उबाल करके 1 कप उसमें शहद डाल के सेवन करो, मजा आ जाएगा आपको। क्योंकि कफ और जुकाम में विटामिन सी का सेवन आवश्यक है। बिल्कुल बिल्कुल विटामिन सी। तो नींबू में भी विटामिन सी है, लेकिन जो है ना, ठंडा नींबू बिल्कुल मत ले लेना। नहीं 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 ठंडा तो लेना नहीं है। अगर लेना तो गर्म के साथ में नींबू लेना। बिल्कुल। नींबू शहद गर्म पानी में डाल करके आप ले सकते हैं। ये इतने सारे विकल्प आपके हो गए। दाल तो लेते जी, दाल मूंग की दाल तो ले रहा हूँ सही। मूंग की दाल ले लीजिए अभी। तो पहले एक बार ये टॉपिक पूरा कर लूं मैं। जी। चिकनाई में अभी कोई भी चिकनी चीज नहीं लेंगे जी 2-3, जी क्योंकि चिकनी चीजें कफ को बढ़ाती हैं। हाँ सब्जी में, दाल में हल्का सा देसी गाय के घी का तड़का लगा सकते हो, मामूली सा, हल्का फुल्का। ठीक है। नहीं वो तो नहीं लगा यार, फिर आप लगा सकते हैं। हाँ, मतलब चिकनाई बिल्कुल नगण्य चिकनाई से चिकना नहीं रहे। अब आप ये बताएं मुझे कि खाने में क्या ले रहे हैं सुबह से शाम? रोटी कितनी खा रहे हैं सुबह शाम? रोटी तो मैं 1 से ज्यादा नहीं खाता, बाजरे की रोटी या दलिया। अच्छा, कुछ नहीं ले रहा। और अभी आपको निवेदन ये है, 3 दिन मैक्सिमम, हाँ 3 दिन का ये कोर्स रहेगा मैक्सिमम। रोटी आप, एक तो मूंग की दाल आप ले लीजिए, मिर्ची नहीं डालनी उसमें। नहीं ना मिर्ची वैसे भी। उबली हुई सब्जी आप ले सकते हैं, और बथुआ भी। उबली हुई सब्जी में हल्का सा नमक वगैरह डाल लो बस, मात्र। बथुआ का साग भी। बथुआ का साग ले सकते हो। हाँ वो तो ले रहा हूँ, है ना। रोटी आप जितनी भी खा रहे हैं उसकी आधी कर दिया करना है आपको। आधी खा रहा हूँ, मैं तो 2 रोटी खाता हूँ, जो 1 रोटी खा रहा हूँ। तो अभी उसको भी आधी कर दीजिए आप 2 दिन के लिए। हाँ ठीक है। देखिए आप फिर चमत्कार देखो आप। ठीक है। ठीक है ना, क्योंकि अंदर बॉडी को काम करने के लिए पूरी फुर्सत देनी है। अगर व्रत कर सके तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन मैं चाहता नहीं कि उससे कमजोरी आ जाती है।
सिर्फ आधी आधी रोटी सुबह शाम आपको खानी है। बिल्कुल। सब एक बार सुबह दाल के साथ ले लो, शाम को सब्जी के साथ ले लो। बिल्कुल बिल्कुल ये पैकेज आपका 3 दिन चलेगा आपसे। बिल्कुल ठीक है। ठीक है सर।